क्या आप जानते हैं बच्चे को बुखार, खांसी, जुकाम, दस्त आदि होने पर माँ को स्तनपान करवाना चाहिए या नहीं? हाँ, माँ को जरूर स्तनपान करवाना चाहिए। बच्चा जब बीमार हो तब दूध पिलाने की आवृत्ति बढ़ानी चाहिए, क्योंकि यह बच्चे को रोग प्रतिरोधक क्षमता देती है और बच्चे का पेट भी भरता है।